आपको भी क्या एल्गोरिदम पढ़ना नहीं आता, मुझे भी नहीं आता था पहले, मैंने भी सीखा है। तो आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे हम एल्गोरिदम को रीड कर सकते। चलिए गाइस बढ़ते सीधा वीडियो की तरफ। रुको वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं मत करना, वीडियो बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। चलिए बढ़ते। दिस इज आर प्राइम, दिस इज एल प्राइम, दिस इज एल, दिस इज यू प्राइम, दिस इज डी प्राइम, दिस इज डी प्राइम, डी, दिस इज बी प्राइम एंड बी। को एक एल्गोरिदम पढ़ के भी दिखा रहा हूँ, देखिए मैं स्लोली करता हूँ। मैं स्क्रीन पर यहाँ का भी दे दूंगा एल्गोरिदम। मैं इसको ही फास्ट करता हूँ, ये मैं मसल मेमोरी में बैठा हुआ है। अगर आपको नहीं पता मसल मेमोरी क्या है, आने वाली वीडियो पे वो भी आएगा, आप सब्सक्राइब एंड लाइक कर देना वीडियो को। चलिए मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो पे दूसरे टॉपिक करने से रिलेटेड।